Assalamualaikum dan hai semua Saya Aziz dari Tech Harvest Dan hari ini saya nak review satu lagi movie Yang bertajuk Tare Zaman Pak okay, Cerita dia mengisahkan tentang Seorang budak di Malaysia Yang bernama Ishan Ishan ni dia tak tiba Tak tiba menulis nama budak kan Dan keluarga dia semalu dengan dia Dan hantar dia ke boarding school Sekolah kawalan Dan dia rasa down lah Sehingga dia nak bunuh diri dan satu hari, ah, Amir Khan yang berlaku sebagai Nikum Amir Khan ni dia menjadi pengubah hidup Ishan Dari 360 darjah Jadi seorang pelajar yang hebat di sekolah Okay, sekarang tak nak cakap banyak Korang tengok sendiri lah Scene-scene yang menarik dalam filem ni Check it out I said loud and proper Ishan Loud and proper ये मेरा बड़ा बेटा हर क्लास में हर सब्जेक्ट में फर्स्ट आता है और वो दूसरा आपको क्या लगता है उसकी प्रॉब्लम क्या है प्रॉब्लम उसका रवैया और क्या पढ़ाई की की तरफ हर की तरफ हर चीज हमेशा बदमाशी तेवर ही तेवर, कभी कोई बात नहीं सुनेगा मैं आपसे उसका प्रॉब्लम पूछ रहा हूँ आप मुझे सिम्टम बता रहे हैं आप बता रहे हैं बच्चे को बुखार है वो मुझे मालूम है मैं पूछ रहा हूं बच्चे को बुखार क्यों है वजह क्या है बुखार की तो आप ही बताइए पता ही। उसके पढ़ने लिखने की गलतियों में आपने कोई पैटर्न देखा कोई गलती जो वो दोहराता हो पैटर्न का पैटर्न सब गलतियं गलतियं। ये ये बी की जगह डी तो डी की जगह बी एक जैसे दिखने वाले अक्षरों के बीच में कंफ्यूजन और ये एस और यार उल्टा लिखा है बल्कि कई सारे अक्षर उल्टे लिखे हैं ये देखिए ये छोटा एच छोटा टी देखा मेरे रमे एनिमल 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 एक ही पेज पे तीन अलग अलग स्पेलिंग इसका मतलब कोई एक अलग स्पेलिंग उसे याद है ऐसा नहीं दूसरी बात एक जैसे शब्दों को मिक्सअप करता है ये बन बन गया बन गया क्यों करता वो ऐसा बेवकूफ है आलसी है ना मेरी समझ से उसे अक्षर पहचानने में दिक्कत हो रही है जब आप एपीपी वाली एपल पढ़ती है तो आप अपने दिमाग में एक लाल लाल एपल बना लेती है ईशानु एप्पल ही नहीं पाता शायद इसलिए मतलब नहीं समझ पाता अरे जरा सोचो हर बच्चे की अपनी खूबी होती है अपनी काबिलियत होती है अपनी चाहत होती है। लेकिन नहीं हर उंगली को खींचकर लंबी करने में लगे हैं सब लगे रहो चाहे उंगली क्यों ना टूट जाए एक लड़का था मत पूछो किधर वो पढ़ लिख नहीं पाता था लाख कोशिशों बाद उसको रहता ना था याद कि y x के बाद आता था अल्फाज उसके दुश्मन, उसकी आंखों के सामने नाचते थे डांस कर करके जी भर भर के बेचारे को सताते थे लिखना पढ़ना थका देता उसको दुखड़े अपने सुनाता वो किसको भेजा फुल था स्टार्टर गुल था ऊपर से एबीसी डिस्को हो गया एक दिन बेचारा पढ़ने लिखने के बोझ का मारा लोगों ने उसे गधा बेवकूफ कहा बच्चे ने सारा अपमान बहादुरी से सहा फिर एक सवेरे उसने सोना उगला थेरी जो सुनी जहाने सारा जहां पिघला बोलो बोलो कौन है वो चुनकर शिष्य को चुना है जी हां बच्चों, ये जो आपके निकुम से है ना हार गए हैं और इनको चित करने वाला शिष्य है नन्हा मुन्ना नौ साल का ईशान नंद किशोर अवस्थी ऑफ

Okay. Ni baru teaser, korang belum tengok cerita full dia lagi. So kalau korang nak tengok cerita full dia, korang boleh tengok dekat link kat bawah ni. Okay. Um, kita jangan sering mencari kesalahan orang tapi kena kena betulkan kesalahan orang. Okay. Itulah kesilapan kita selama ni. Okay. tu je lah. Um, thanks for watching. Dan jangan, jangan lupa share, like dan subscribe channel ni. Eh. Okay. That's all from us. Bye.